أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير وقال الله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال الله تبارك وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور فعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ورثوا العلم رواه أبي داود قابل صد احترام سامعین گرامی آج کا خطبہ جمعہ جس کیفیت کے ساتھ پڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ اس سے پہلے کبھی ایسی کیفیت ہماری نہیں بنی اس کی وجہ شاید کہ کچھ طبیعت کا ناساز ہونا بھی ہے یا زیادہ جو وجہ اس چیز کو میں سمجھتا ہوں میرے سامنے پڑی ہوئی یہ ایک پرچی جس کی وجہ سے ہر اہل علم ہر مومن آدمی غمگین ہے پریشان ہے گزشتہ مہینہ مئی اور جو ابھی سابقہ ابھی جو مہینہ چل رہا ہے جون کا مہینہ ان دو مہینوں کے اندر علماء ربانیین کی کثرت جو ہے وہ اللہ رب العزت کے دربار میں جا پہنچی ہے دنیا سے رحلت فرما گئے ہیں اور موت العالمی موت العالم یہ بات بالکل درست ہے کہ ایک عالم دین کی موت جو ہے پورے جہان کی موت کے مترادف ہوتی ہے کسی عالم دین کا فوت ہو جانا صرف اس کے گوشت پوشت کا ختم ہو جانا ہی نہیں کہلاتا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے پاکیزہ دل اور سینے کے اندر رب تعالیٰ نے جو قرآن اور حدیث کا علم سمویا ہوتا ہے وہ اس بحر بے قرار کو بھی اپنے ساتھ لے کے زمین کی آغوش میں چلا جاتا ہے اور زمین ایک طرح سے بنجر ہو کے رہ جاتی ہے زمین کی اصل رونق علماء ربانیین ہے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ علماء کو زمین کے اوپر اللہ رب العزت کی جنت قرار دیا کرتے تھے علماء ہی اس دنیا کی زینت ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں کہ حالیہ دنوں کے اندر ہی یہ ابھی تقریباً 15 علماء کرام کے نام میرے سامنے ہیں مولانا عبدالحمید ہزاروی مولانا عبدالرشید راشد ہزاروی استاذ القراء قاری محمد یحیی رسول نگری پروفیسر عبدالرحمٰن لدھیانوی مولانا عطاء اللہ ڈھیروی اور مولانا انعام الحق رحمہم اللہ پروفیسر ثناء اللہ خان صاحب شیخ عیاض نحوی رحمہ اللہ اور مولانا رحمت اللہ ربانی مولانا یونس مغل کوئٹہ سے ہیں مولانا یونس بٹ صاحب فیصل آباد جامعہ سلفیہ کے شیخ الحدیث ہیں مولانا عبدالسلام صاحب مولانا احمد خان رحمہم اللہ مولانا عتیق الرحمن جہلم والے اور آج صبح کی اطلاع کے مطابق لارنس روڈ علامہ ابتسام لائی ظہیر رحمہ حافظہ اللہ کے مرکز کے
जो सरपरस्त हैं मौलाना शेख यकूब कसूरी रहिमहुल्ला, रात सोने तक जो है वो तकरीबन 10 उलमा की जो इत्तला थी, लेकिन अभी जुमा से पहले पहले तक 5 उलमा किराम जो है वो मज़ीद फौत हो चुके हैं। इतनी कसरत के साथ और इतनी जल्दी उलमा किराम जो है वो इस दारे फानी से रहलत फरमा रहे हैं, और कुछ उलमा किराम तकरीबन 5 के करीब उलमा किराम ऐसे भी हैं जो जमात के अंदर एक मुकाम रखते हैं, जय्यद उलमा किराम हैं, और वो भी इस वक्त अलील हैं, साहब फिराश हैं। रब ताला सरमाया अहल हदीस को सलामत रखे, और जो बीमार हैं उनको सेहतियाब फरमाए, और जो दारे फानी से कूच कर गए हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको करोड़ हा जन्नतों के अंदर आला मुकाम अता फरमाए। सच्ची बात यह है कि उलमा जैसे जैसे उठते जाते हैं, दीन के दाई दीन के तुलबा अपने आप को इल्मी एतबार से यतीम महसूस कर रहे हैं। रब ताला उलमा का साया तादेर हमारे सरों पे कायम रखे। तो इसी उन्वान से मुनासिब ये ख्याल किया कि उलमा की शान क्या है, उलमा का माशरे के अंदर मुकाम और मर्तबा क्या होना चाहिए, और उलमा के हकूक़ क्या हैं। हम मुख्तसर से वक़्त में इन्हीं चंद पहलुओं के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे। सूरह मुजादला के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीन आमनू मिनकुम वल्लज़ीन ऊतुल इल्म दरजात। क़यामत के दिन दरजात के अंदर बढ़ोती, दरजात के अंदर बुलंदी, मुकाम रिफ़त और बुलंदियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले ईमान को नसीब फरमाएंगे। वल्लज़ीन ऊतुल इल्म दरजात, और उन लोगों को अल्लाह ताला दीगर तमाम मोमिनों पे दरजात के अतबार से बुलंदी देंगे जो अहले इल्म लोग होंगे। और ये बात भी याद रखें कि इल्म से मुराद सिर्फ कुरान और हदीस का इल्म है, और आलिम भी उसे ही कहा जाता है जो कुरान और हदीस का इल्म अपने सीने में महफूज किए हुए हो, उसके मुकम्मल मानी और मफाहीम से वाकिफ़ हो, और उसके मुताबिक अमल पैरा हो, ऐसे आलिम को आलिम रब्बानी कहा जाता है। रब ताला हमें भी ऐसे उलमा के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। सूरह ज़ुमर में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुल हल यस्तवी अल्लज़ीन यअलमून। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए क्या अहले इल्म और जाहिल लोग जो इल्म रखने वाले हैं और जो इल्म नहीं रखते, क्या ये दोनों किस्म के लोग मुकाम और मर्तबे में बराबर हो सकते हैं? कतअन बराबर नहीं हो सकते। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और मुकाम पे सूरह फातिर के अंदर ये फरमाया कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। आदम अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद रब ताला की मखलूक है। अल्लाह ताला की इस मखलूक में आदम अलैहिस्सलाम के बेटों में अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम और उनके सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सबसे ज़्यादा डरने वाली जो कौम है, सबसे ज़्यादा रब ताला से डर के ज़िंदगी बसर करने वाली जो नफूसे कुलसिया है, वो अल्लाह के उलमा बंदे हैं। यह कुरान में रब ताला का फरमान है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। अल्लाह के बंदों में से सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाले अल्लाह के आलिम बंदे हैं, और उलमा ही असल अंबिया के वारिस भी हैं। सुन नबी दाऊद की रिवायत के मुताबिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया। अंबिया के असल वारिस, उनके जानशीन, उनकी मीरास को संभालने वाले असल जो है वो उलमा ही हैं। और अंबिया अपनी ज़िंदगी के अंदर जो वरासत छोड़ के जाते हैं, वो दिरहम व दिनार नहीं छोड़ के जाते, बल्कि अंबिया अपना इल्म, अपनी शरीयत को छोड़ के जाते हैं। जैसे अंबिया की बेसत का मकसद रब ने ये बयान किया है, अनेबुदुल्लाह वजतानिबुत्तागूत, नेकी का हुक्म देना, बुराई से मना करना। अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के फौत होने के बाद इस मिशन को,
इस मिशन की आबियारी जिन लोगों ने की है वो उलमाए रब्बानीयीन हैं, और यही उलमा ही अपने अंबिया के असल जानशीन और वारिस हैं। रब ताला हमें भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमाए जो अंबिया के मिशन को पैरोकार बनने वाले हैं। और आलिम की फजीलत बयान करते हुए अबू दरदा सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, सुनन अबी दाऊद के अंदर 3641 नंबर रिवायत है, आपने फरमाया कि फ़ज़लुल आलिमी अलल आबिद का फ़ज़लुल क़मरी लैलतुल बद्री अला सायरिल कवाकिब, 14वीं रात का चाँद तलू हो चुका हो, पूरी अपनी आबो ताब के साथ चमक रहा है, दमक रहा है, जैसे 14वीं रात के चाँद के तलू होने के बाद बाकी आसमान पे जितने भी सितारे नजर आते हैं वो उसके सामने हीच हो जाते हैं, उनकी वो गुफ्त नहीं रहती, उनकी वो रोशनी, वो मकाम और मर्तबा नहीं रहता। ऐसे ही फरमाया कि ज़मीन के ऊपर एक आबिद पर, इबादत गुजार पर आलिम की फजीलत ऐसे है जैसे आसमान के सितारों पे 14वीं रात के चाँद की फजीलत है। ये मुकाम और मर्तबा रब ताला ने उलमा को अता किया है, और नबी अलैहिस्सलाम ने इससे बढ़कर एक और तशबीह दे के वादे फरमा दिया, फरमाया कि फजलुल आलिमी अलल आबिद का फजली अला अदनाकुम, एक आलिम की फजीलत, आलिम रब्बानी, आलिम बा अमल की जो फजीलत है, उसका जो मुकाम और रुतबा है, एक आबिद पर, इबादत गुजार पर इतना है जैसे मेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम एक अदना आदमी पर है। नबी अलैहिस्सलाम का मुकाम कम है, पूरी कायनात की अफजल बशर रब ताला ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया है, और कायनात के तमाम इंसानों में से अंबिया और सहाबा के बाद अल्लाह के सबसे अफजल तरीन बंदे, अल्लाह के बेहतरीन दोस्त और वली जो हैं वो अल्लाह के उलमा बंदे हैं, और ये उलमा ऐसी अल्लाह की मखलूक है कि कायनात की हर चीज़, चाहे वो आसमानों में बसती है, चाहे वो ज़मीन पे है, पानी के अंदर है या खुशियों के अंदर बसने वाली है, कायनात की हर मखलूक रब ताला ने उलमा के लिए दुआए खैर पे लगा रखी है। अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सलक तरीकन यल्तमिसु बिही इल्मन सहलल्लाहु लहू तरीकन मिन तुरुकिल जन्नत, जो शख्स इल्म हासिल करने के लिए, कुरान सीखने के लिए, अहादीस का इल्म हासिल करने के लिए दुनिया पे सफ़र करता है, दुनियावी रास्तों पे चलता है, रब ताला उस बंदे के लिए जन्नत की राहें आसान फरमा देते हैं। وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا عَلَى رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ, और अल्लाह ताला की नौरानी मखलूक जो फरिश्ते हैं, वो फरिश्ते अपने परों को दीन के दाई के लिए, दीन के तालिबे इल्म के लिए, आलिम बा अमल के पाँव में बिछाते हुए भी अपना फख्र महसूस करते हैं। आज दुनिया के अंदर प्रोटोकॉल देने के लिए फूल फेंके जाते हैं, रेड कार्पेट बिछाए जाते हैं, लेकिन उस इमाम और उस आलम दीन के मुकाम और मरतबे की कोई रीस नहीं है, कोई सानी नहीं है, जिसके पाँव के नीचे रब के नौरानी फरिश्ते जो हैं वो अपने परों को बिछाना भी फख्र महसूस करते हैं। और यहीं पर बस नहीं है, फरमाया कि एक ज़मीन और आसमान की जमी मखलूका हत्ता नमलतु फी जुहरिहा, हत्ता के चींटियाँ अपनी बिलों के अंदर, वहत्तल हीतान फी जौफिल मा, हत्ता के मछलियाँ पानी के अंदर, हर चीज़ ला युसल्लूना अला मुअल्लिम अन्नास अलखैर, इस दाई अल्लाह जो है, आलिम बा अमल जो है, दीन को सीखने वाला, सिखलाने वाला, उसके लिए दुआए खैर और दुआए मगफरत पे रब ताला ने जिम्मेदारियां लगा रखी। इस जैसा मुकाम भी किसी को हासिल हो सकता? और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई आदमी दीन को सीखने के लिए या सिखलाने के लिए किसी इल्मी दरसगाह का रुख करता है, मसाजिद और मदारिस की तरफ जाने वाला होता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको एक एहराम वाले हाजी और उमरा करने वाले के बराबर अजर अता फरमा देते हैं। अतरबीब तरहीब के अंदर रिवायत मौजूद है, मन वादा इल मस्जिद
ला युरीदु इल्ला अन यतअल्लमा खैरन औ युअल्लिमा। जो आदमी मस्जिद की जानिब आता है और मस्जिद में आने का मकसद और सबब सिर्फ ये है कि लोगों को खैर के बात बतला दे, लोगों को दीन का जो सबक है वो पढ़ा दे, या लोगों से किसी आलिम से सबक पढ़ ले, फरमाने वाला कान लहु काजरी हाजिन तामन हज्जतु। फरमाया कि ऐसे शख्स को एक एहराम वाले हाजी के बराबर अल्लाह ताला अजर अता फरमाते हैं। और उलमा जो है वो सितारों की मानिंद है। फरमाया कि मसलुल उलमा फी अन्नास कमसल नुजूम अस्समा युहतदा बिहा युहतदा बिह। जैसे आसमान पे सितारे हैं आसमान की जीनत के लिए। वलकद ज़य्यन अस्समा दुनिया बिमसाबीह। इन सितारों की वजह से रब ने आसमान को जीनत बख्शी है, आसमान को खूबसूरती बख्शी है। रब ताला ने आसमान पे सितारों के साथ और ज़मीन को खूबसूरती बख्शी है रब ताला ने उलमा के साथ। जैसे आसमान पे सितारे हैं लोग सितारों का हिसाब लगा के रहनुमाई हासिल करते हैं, सफ़र करते हैं और रात के वक्त का तायुन करते हैं, तहज्जुद के टाइम का जो है वो तायुन करते हैं, ऐसे ही उलमा ज़मीन पर लोगों की रुश्त हिदायत का बहुत बड़ा ज़रिया बनते हैं। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जामे तिर्मिज़ी और इब्ने माजा के अंदर रिवायत है, फ़कीहुन वाहिदुन अशद्दु अला शैतान मिन अल्फ आबिदिन। 1000 इबादत करने वाले शैतान को उनकी कोई इतनी परवाह नहीं होती जितनी एक आलम दीन की उस पर टेंशन और परेशानी लगी रहती है। शैतान पर 1000 इबादत गुजार से ज़्यादा जो बारी और सख्त गुजरता है वो एक आलिम गुजरता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन तफक्का फी दीनिल्लाह कफ़ाहुल्लाहु अम्मुहु व रज़क़हु मिन हैसु ला यहतसिब। जो आदमी अपने आप को वक्फ कर देता है दीन का इलम हासिल करने के लिए वक्फ कर देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे की ज़िंदगी के गमों को मिटा देते हैं और रब ताला उस आलम दीन को ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं कि उसका अपना गमो गुमान भी नहीं होता। उलमा को अल्लाह ताला ऐसी ऐसी नेमतों से मालामाल फरमाते हैं, सरफराज फरमाते हैं कि मुआशरे का एक आम आदमी, अच्छा वाला खाता पीता आदमी, बस औकात उन नेमतों से महरूम नजर आता है। और ये वजह, ये इज्जत, ये रिफत और बुलंदी और ये मुकाम सिर्फ कुरान के साथ ताल्लुक की वजह से है। इंसान का अपना कोई उसमें कमाल नहीं होता। रब ताला हमें भी कुरान के साथ ताल्लुक मजबूत करने वाला बना ले। और मोहतरम भाइयों, बिलखसूस मेरे नौजवान भाइयों, आज जैसे फितनों की मरमार है, फितनों का दौर दौरा है, आज अशद ज़रूरत है हमारे बुजुर्ग हज़रात भी और बिलखसूस हमारा नौजवान तबका जो है ये उलमा के साथ अपना ताल्लुक मजबूत कर ले। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि मैं अपने आप को, अपने दोस्त अहबाब को, अपने सज्जन यारों को, अपनी आल औलाद को फितनों से महफूज कर लूँ, फितनों से बचाने वाला और बचने वाला बन जाऊँ, उसको चाहिए कि वो एक आलम दीन के साथ अपना ताल्लुक मजबूत कर ले। लोगों की गुमराही का बहुत बड़ा सबब यह है कि आज हमने ताल्लुक बिल उलमा जो है वह ख़त्म कर दिया है। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि अल-फितना तो इज़ा अक़बलत अरफ़हा कुल्लु आलिम। जब भी जिस भी दौर के अंदर जब भी कोई फितना सर उठाता है, जब भी कोई फितना जन्म लेता है, पूरी आबोताब के साथ मुआशरे को गिराने के लिए आता है, हर आलम दीन जो है उस फितने को पहचान लेता है। अल्लाह ताला ने उसको नूर अता किया होता है कुरान और सुन्नत का, जिसकी रोशनी को वो पहचान हासिल कर लेता है। कुरान का वादा है कि इन तक्तकुल्लाह यजअलकुम फुरकानन। रब ताला तुम्हें ये फुरकान सलाहियत अता फरमाएंगे, तुम हक और बातिल के दरमियान फर्क करने वाले बन जाओगे। उलमा जो है वो हर दौर के अंदर उठने वाले फितनों का मुकाबला करते नजर आते हैं और पहचान लेते हैं कि ये फितना है, खुद भी बचते हैं, अपने मुआशरे के लोगों को बचाने लगते हैं। वैज़ा अदबरत आरफ़हा कुल्लु जाहिल।
और जब फितना जोर पकड़ रहा होता है, उलमा उसकी निशानदही करते हैं, उस वक्त बड़े बड़े जाहिर जो है वो बात नहीं मानते। वक्त का तकाजा है, 14वीं सदी है, मौलवियों को क्या पता है, ये मस्जिद से निकले तो इनको पता चले। जब फितना अपनी बर्बादी और तबाही मुआशरे के अंदर मचा के कम हो जाता है या ख़त्म हो जाता है, उसके नुकसानात को देख के फिर हर जाहिल भी एतराफ करने पर मजबूर होता है कि वाकई ये बहुत बड़ा फितना था। और इमाम बिन कय्यिम रहिमहुल्लाह फरमाया करते थे कि अगर फितने समंदर की मौजों की तरह, बेरहम मौजों की तरह पूरी तबियानी के साथ मुआशरे की तरफ आना चाहे, उलमाए रब्बानियीन और उसकी फौज और उसके सिपाही, कुरान और अहादीस जो है उस फितने को हमेशा के लिए पसपा करके रख देते हैं। उलमा की तहकीर करना, उलमा को हकीर ख्याल करना, उलमा के बारे में जुबान दराजी करना, उलमा के बारे में जो है वो लोगों के अंदर शकूक व शुबहात पैदा करना, ये कबीरा गुनाह है और ये अल्लाह ताला के अज़ाब को दावत देने वाली बात है। उलमा से दुश्मनी रखना अल्लाह के खिलाफ ऐलान जंग है। हमने सिर्फ ये सुन रखा है कि सूद खाने वाला जो है वो अल्लाह के खिलाफ ऐलान जंग करता है, उलमा के साथ अल्लाह के दोस्तों और वली के साथ दुश्मनी रखने वाला भी अल्लाह का बहुत बड़ा दुश्मन है। सही बुखारी के अंदर रिवायत मौजूद है, हदीस कुदसी है, रब ताला फरमाते हैं कि मन आद अली वलीयन फकद आज़न्तुहु बिलहक, जिस आदमी ने मेरे किसी भी दोस्त को, मेरे किसी वली को अजियत देने की, तकलीफ देने की या दुश्मनी रखने की कोशिश की, मैं अल्लाह पूरी कायनात का खालिक मालिक रब हर चीज पर कादिर उस बंदे को ऐलान जंग करता हूँ। उलमा से बड़ा रब का वली और रब का बंदा कौन हो सकता है, जब कुरान ने खुद कह दिया है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिही उलमा, अल्लाह के बंदों में से सबसे ज्यादा रब का खौफ खाने वाले उलमा बंदे। और सिर्फ ये वजाहत मेरी अपनी नहीं है, फतुल बारी के अंदर इमाम इब्ने हजर रहमहुल्लाह जिन्होंने सही बुखारी की शरह लिखी है, वो फरमाते हैं कि अल मुरादु बि वलीहिल्ला अल आलिम अल मुवाज़िब अला ताअतिही अल मुखलिस फी इबादती। यहाँ वली से मुराद ऐसा आलम दीन है जो कुरान और सुन्नत के उलूम और मजामीन पर महारत रखता है, और सिर्फ महारत ही नहीं रखता बल्कि कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक अमल करने वाला है, वो अल्लाह का सबसे बड़ा वली आदमी। इमाम अहमद बिन अज़रई रहमहुल्लाह फरमाया करते थे कि अल वकीअतु फी अहलिल इल्मी अकाबिरुहुम मिन कबाइरिल ज़ुनूब, अहले इलम के साथ दुश्मनी रखना, उनको हकीर ख्याल करना, आज मुआशरे का बहुत बड़ा तबका उलमा के बारे में बड़ा परेशान रहता है। अपने बच्चों को हम मसाजिद और मदारिस में दाखिल इसलिए नहीं करवाते कि इनका मुस्तकबिल क्या है, खाए पिएंगे कहाँ से, दुनिया कैसे बसर करेंगे, ऐसी सोच पैदा करके शैतान हमें इस इलम से महरूम करना चाहता है। और अहमद बिन अज़रई रहमहुल्लाह फरमाया करते थे कि ऐसी सोच रखना, ऐसी सोच लोगों के अंदर पैदा करना कि लोग उलमा को हकीर ख्याल करें, यह कबीरा गुनाहों में से एक बहुत बड़ा गुनाह है। और उलमा का उठ जाना ये कयामत का पेश खैमा है। अलामत कयामत में से बहुत बड़ी अलामत यह है कि कुर्ब कयामत रब ताला इलम को उठा ले। सही बुखारी के अंदर रिवायत मौजूद है कि इन्नल्लाह ला यक्बिज़ुल इल्म इंतिज़ाअन यंतज़िउहु मिनल इबाद वलाकिन यक्बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुर्ब कयामत इलम को उठा लेंगे, और इलम जो है वो कुरान और हदीस की किताबी सूरत में नहीं उठाया जाएगा कि एक बार ही सारे कुरान गायब हो जाएंगे, सारी हदीसें गायब हो जाएंगी, बल्कि इलम जो है वो उलमा के फौत होने के साथ उठा लिया जाएगा। हत्ता इज़ा लम यबकी आलिमन, एक वक्त मुआशरे पे ऐसा आएगा कि सभी उलमा फौत हो जाएंगे,
जब कोई आलिम बाकी नहीं रहेगा, इत्तखज़ अन्नास रुसूसन जुहालन, लोग जो हैं वो जाहिल किस्म के लोगों को अपना सरबरा बना लेंगे, अपना मजहबी रहनुमा और पेशवा बना लेंगे। फसुइलू, और जब उन जाहिल किस्म के लोगों से सवालात पूछे जाएंगे, फअफ्तऊ बिगैर इल्मिन, वो जाहिल मुल्ला बगैर इल्म के फतवे सादर करेंगे, खुद भी गुमराह होंगे, लोगों की गुमराही का सबब भी बनेंगे। रब ताला हमें ऐसे लोगों से महफूज फरमा ले। उलमा की रफाकत, उलमा के साथ ताल्लुक जो है वो इंसान की सोच को मुस्बत बनाता है, मनफी सोच इंसान की ख़त्म हो जाती है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब पहली वही का नज़ूल हुआ, नबी अलैहिस्सलाम परेशानी के आलम में इतने डर गए, घर में तशरीफ लाए, खदीजा रज़ी अल्लाह तआला से फरमाया कि ज़म्मिलूनी, मेरे ऊपर चादर ओढ़ा दीजिए, इन्नी खशीतु अला नफ्सी, मैं इतना डर गया हूँ कि मुझे अपनी जान का ख़तरा पेश आ रहा है। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला ने खुद भी दिलासा दिया और अपने चचा जाद भाई बरका इब्ने नौफल, जो उस वक़्त के तौरात के बहुत बड़े आलिम थे, उनके पास लेके गई और उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से फरमाया कि भतीजे सारे वाक़े की तफसील बयान करें। नबी अलैहिस्सलाम ने जब सारी तफसील सुनाई, बरका इब्ने नौफल पुकार उठा, हाज़ा नामूस अल्लज़ी उन्ज़िला अला मूसा, ये वो पाक बाज फरिश्ता है जो रब ताला अपने प्यारों पे नाज़िल किया करते हैं। ये तो फरिश्ता मूसा अलैहिस्सलाम पे वही लेके आया करता था। तो नबी अलैहिस्सलाम को दिलासा दिया और नबी अलैहिस्सलाम की जो सोच और फिक्र का जाविया था उसको दुरुस्त फरमा दिया। इस वाक्य से हमें एक और सबक भी मिलता है जिसको आज हमने फरामोश कर दिया है और हम उसको ज़रा भी वक्त और अहमियत देने के लिए तैयार नहीं होते। वो सबक ये है कि जब भी हालात मुश्किल आ जाएं, जब भी मसाइब रंजो अलम हमें घेर लें, कोई जहत और सिम्मत जो है वो हमें तायुन करना मुश्किल हो जाए, अहले इलम से राय लेनी चाहिए, उलमा की तरफ रजू करना चाहिए। अच्छी राय का मिल जाना इंसान को जो है वो तार देता है और बुरे गाइड करने वाले इंसान को बर्बाद भी कर देते हैं। रब ताला उलमा का ये मुकाम और मर्तबा, ये शान और शौकत हमें समझने की और उनकी तालीमात के मुताबिक रब ताला हमें अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इन अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد معاشرے کے اندر اگر اجتماعی طور پہ رب تعالی کا عذاب نہیں آ رہا उसकी एक बहुत बड़ी वजह उलमा का मुआशरे के अंदर मौजूद रहना है। उलमा का वजूद रब ताला के इज्तिमाई अजाब को जो है वो माने, और ये कुरान की आयत है, वमा कान अल्लाहु लियुअज्जिबहुम वअंत फीहिम। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप किसी बस्ती के अंदर मौजूद हो, रब अजाब नाजिल नहीं फरमाएगा। وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, जब किसी बस्ती के अंदर इस्तिगफार करने वाले, अल्लाह से डरने वाले लोग मौजूद हो, अल्लाह ताला तब भी किसी कौम के अंदर अजाब नाजिल नहीं फरमाता। और उलमा से दूरी जो है, उलमा को पसे पुश्त डाल देना, उनसे रहनुमाई ना लेना, इंसान को गुमराह कर देता है। कादियानियों को कौन नहीं जानता, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का नाम किस शख्स ने नहीं सुना हुआ, हर मुसलमान उस लईम के बारे में जानता है। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को पढ़ने का बड़ा शौक़ था, लेकिन सितम ये है कि किसी आलिम से रहनुमाई नहीं ली, किसी उस्ताद के साथ दरस तलब नहीं किया, किसी इल्मी दरसगाह में जाके इल्म हासिल नहीं किया,
खुद ही पढ़ता रहा, खुद ही कुरान और हदीस के मानी और मफाहिम जो है वो अखज़ करता रहा, और नतीजा ये निकला कि खुद भी गुमराह हुआ और मुर्तद और काफिर जमात का बहुत बड़ा बानी भी बन गया, और इंशाल्लाह मरने के बाद जहन्नम का ईंधन भी बन जाएगा। ऐसे ही एक और गुलाम अहमद भी गुजरा है, उसने भी किसी उस्ताद से इलम हासिल नहीं किया, किसी आलिम से रहनुमाई नहीं ली, उलमा से ताल्लुक नहीं रखा, तमस्सुक बिल उलमा नहीं था, वो भी मुनकरीन हदीस का बहुत बड़ा सरगना साबित हुआ। जब इंसान उलमा से ताल्लुक रखता है, उलमा की मजालिस में उठता बैठता है, उसको हक और बातिल में फ़र्क वाज़े होता है। उलमा का, उलमा के हकूक क्या है, उलमा का एक बहुत बड़ा हक मुआशरे के ऊपर ये है कि उनका एहतराम किया जाए, उलमा का इकराम किया जाए, उनकी निस्बत कुरान की तरफ है, उनकी निस्बत फरमाने मुस्तफ़ा की तरफ है। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्ना मिन जलालिल्लाह इकराम फी शैबतिल मुस्लिम, किसी भी मुसलमान का, बुजुर्ग बूढ़े मुसलमान का इकराम करना और कारी कुरान आलम दीन का एहतराम करना, ये अल्लाह ताला की बुजुर्गी पा लेने के मुतरादिफ है। और एक रिवायत बयान की जाती है कि ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला ने एक दफ़ा अपनी सवारी पे सवार हुए, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम के ख़ानदान के रुकन हैं, नबी अलैहिस्सलाम के चचा के बेटे हैं, आपके चचा जाद भाई हैं, इस कायनात के सबसे बड़े फकीर और मुज्तहिद हैं और आलिम हैं, लेकिन ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला के शागिर्द थे। जब ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला सवारी पे सवार हुए, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने सवारी की महार को थाम लिया ताकि सवारी जो है वो खिलक ना जाए और इनको कहीं गिर के चोट ना लग जाए, या उनको तरीके से सवारी पे चढ़ाने में उनकी मदद की। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला ने जब ये माजरा देखा तो फरमाने लगे कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे, ऐसा ना करें, आपका मुकाम बहुत ज़्यादा है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया वो आज के मुसलमान के लिए मिशन अल्लाह है। फरमाया कि हाकदा अमरना अन नफ़अला बि उलमाइना, हमें ये हुक्म दिया गया है कि हम ऐसे ही अपने उलमा और असातिज़ा और मशाइख़ का एहतराम करने वाले बन गए। और सिर्फ यही भी बस नहीं है, ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपना हाथ मेरे सामने करें। जब उन्होंने अपना हाथ आगे किया, ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला ने उनका हाथ चूमा, उस पर बोसा दिया और फरमाया कि हमें भी यही दर्स दिया गया है कि नबी अलैहिस्सलाम के ख़ानदान के साथ हुस्ने सलूक करें और मोहब्बत से पेश आए। ये सलफ सालहीन के अमल हमें ये सिखलाते हैं कि उलमा का एहतराम, उलमा का इकराम जो है और ताल्लुक बिल उलमा जो है वो कितना अहम और ज़रूरी है। रब ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें उलमा की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।